ध्यान रखिएगा, अगर मैं दो तीन चीजें एक साथ आपको बताने की कोशिश करता हूं, एक तो हार्ट के वॉल की लोकेशन, ध्यान रखिएगा, हार्ट के वॉल की लोकेशन के अंदर अपन बहुत कंफ्यूज होते हैं, पहली चीज। दूसरे नंबर की चीज मैं आपको बताता हूं कि जो ये हार्ट साउंड देखने को मिलता है, ध्यान रखिएगा, दूसरे नंबर पे ईसीजी की चेस्ट लीड, ये आपको कंफ्यूजन करती है। ध्यान रखिएगा इनकी अलग अलग शब्दों के आधार पे। तो ईसीजी की चेस्ट लीड आती है, उससे कंफ्यूजन नहीं होना है, क्योंकि इनमें क्या होता है कि कंटिन्यूटी चलती है, और अपन ने गलती से पहला पॉइंट गलत लिख दिया तो फिर सब गलत होगा। जैसे कि V1 में राइट है, बाकी सब लेफ्ट में है। इस बात में तो किसी को कोई बड़ा एतराज नहीं है, इस बात में तो किसी को कोई बड़ा एतराज नहीं है। मुद्दा है कि ये कहां होती है, तो ये फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस में होती है, ध्यान रख लेना। ये कहां होती है, फोर्थ में। गलती से बच्चा क्या कर लेता है कि गलती से बच्चा इसको लिख देता है सेकंड, और सेकंड लिख दिया तो उसकी सारी लीड बिगड़ जाएगी। तो ध्यान रखिएगा, ये फोर्थ इंटरकोस्टल है, ये भी फोर्थ इंटरकोस्टल ही है, और उसके बाद में ये आपकी फिफ्थ इंटरकोस्टल है। ध्यान रखिएगा, ये फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस है, और ये भी आपका फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस है। ये मिड क्लेविकुलर लाइन है, ये एंटीरियर एक्सिलरी लाइन है, ये मिड एक्सिलरी लाइन है, और ये कहां होती है, इन बिटवीन सेकंड एंड फोर्थ, और ये सेकंड और फोर्थ के बीच में। तो मेरा कहने का मतलब है कि V1 को तुम याद करना कि V1 फोर्थ पे होती है। अरे V1 किस पे देखने को मिलती है, फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस पे होती है, इस पे गलती मत करना। अगर यहां तुमने गलत पकड़ ली तो नीचे की सारी लीड बिगाड़ दोगे, पहली चीज, ठीक है। दूसरे नंबर पे प्यारे दोस्तों, अपन वॉल के आधार पे हार्ट साउंड को सुनते हैं, तो आपको याद होगा ऑल पीपल एंजॉय द मैजिक, ये लाइन आपको कई बार अपन ने सुनी है। तो यहां गड़बड़ क्या करते हैं कि कभी कभी अपन यहां भी गड़बड़ कर देते हैं। फिर से याद करना, ये एकमात्र राइट में, बाकी सब लेफ्ट में, बाकी सब लेफ्ट में, सेम चीज है। ये जो ऑल है, इसमें ए का मतलब एओर्टिक, ठीक है, इसका मतलब पल्मोनिक। नाम में तो किसी को दिक्कत नहीं होगी, ये मुझे पता है, पल्मोनिक, ध्यान रखिएगा। इसके बाद में है अर पॉइंट, इसके बाद में है ट्राइकस्पिड पॉइंट, और यहां देखने को मिलता है जिसको बोला जाता है मिट्रल वॉल। ध्यान रखिएगा, यहां पर गड़बड़ क्या हो जाती है कि वो फोर्थ है, वो अपन यहां चिपका देते हैं कई बार कि यार V1 फोर्थ में है, तो कभी कभी अपन एरोटिक फोर्थ में कर देते हैं। नहीं, ये सेकंड इंटरकोस्टल में है, ये सेकंड इंटरकोस्टल में स्पेस में। तो ध्यान रखिएगा, जब वॉल की लोकेशन बोले तो सेकंड सेकंड कहना, जब ईसीजी की शुरुआत हो तो फोर्थ फोर्थ कहना, दोनों मिलती जुलती चीजें मिक्स हो जाती है। और ये वो सवाल है जो आते हुए गलत होते हैं, कॉन्शियसली होते हैं, लेकिन अपन पेपर में थोड़ा जल्दबाजी के चक्कर में गलत कर देते हैं। ये सबसे ज्यादा पछतावा कराते हैं जब पता चल जाता है, और या पता ही नहीं चलता है। 99% तो पता ही नहीं चलेगा। आप पेपर में पढ़ लिया, गलत करके आगे, ना आपको याद है, ना सॉल्यूशन में याद रहेगा, और आप मस्त रहोगे। लेकिन वास्तविकता ये हुई कि दोस्त तू गलत करके आया। अब तुम बोल रहे हो सर मैं गलत करता तो मुझे याद होता, नहीं, क्योंकि तुझे याद होता तो तू गलती नहीं करता। कुछ गलतियां ऐसी होती है जो अनकॉन्शियस माइंड से होती है, इंसान को अपनी गलती नहीं दिखती है। अगर मान लीजिएगा कि मैं मान लो सिद्धार्थ की स्पेलिंग लिख रहा हूं, तो हालांकि मुझे आती होगी सिद्धार्थ की स्पेलिंग, तो दूसरी कोई आए नहीं आए, लेकिन मैंने ध्यान दिया नहीं और मैंने स्पेलिंग को ऐसे लिख दिया। ध्यान दिया नहीं तो मुझे यह भी सही लग रही है, क्योंकि मेरी नजर नहीं पकड़ रही है कि यहां मैंने 3D लिख दी है, जहां 2D लिखने थे मैंने 3D लिख दिया, मेरी नजर ही नहीं जा रही है, मैं गलत मानूंगा ही नहीं। लोग पूछेंगे तू गलत लिख के आया, मैं बोलूंगा नहीं यार मैं सही लिख के आया था, मैं गलत कैसे लिख सकता हूं, लेकिन वास्तविकता कुछ और थी। तो ऐसे सवालों को थोड़ा सा समय देना है, क्योंकि नंबर ये भी 1 देगा, हल्के में मत लेना। अगर साइकेट्री की साइकोथेरेपी 1 देगी या नहीं देगी मुझे नहीं पता, लेकिन ये जरूर 1 देगी। चलो, उसके बाद ये कहां जाएगा, ये थर्ड में जाता है, ये फोर्थ में जाता है, और ये फिफ्थ में जाता है। ध्यान रखिएगा। तो कुल मिलाकर के वेरी इंपॉर्टेंट चीज है कि अर पॉइंट क्या है, तो एओर्टिक और पल्मोनिक का जो एक्सिस साउंड सुनाई देता है वो अर पॉइंट कहलाता है। ये फोर्थ और ये फिफ्थ। बाकी ये सारे के सारे कहां होते हैं, नियर टू मीडियोस्टाइनल, और ये मिड क्लेविकुलर लाइन। तो बस इतना सा फर्क है, ध्यान रखिएगा। तो पहला पॉइंट आपको विशेष तौर से जो बताया वो क्लियर हुआ। चलो, इसके बाद में प्यारे दोस्तों अगर मैं बात करूं आपके हार्ट साउंड के बारे में, आपको बताया कि साउंड, ये लो,
हर्ट साउंड, हर्ट साउंड क्या होता है? हर्ट के अंदर होने वाले किसी भी मूवमेंट के दौरान डेवलप होने वाला साउंड। ध्यान रखिएगा, द साउंड शुड बी जनरेटेड इन हर्ट एट द टाइम ऑफ मूवमेंट। ध्यान रखिएगा, हर्ट में किसी भी प्रकार के मूवमेंट के दौरान जनरेट होने वाला साउंड। अब आप बोलोगे मूवमेंट क्या होते हैं, तो मूवमेंट कॉन्ट्रैक्शन हो सकता है, ठीक है, मूवमेंट आपका वॉल क्लोज हो सकता है, मूवमेंट आपका ब्लड फीलिंग हो सकती है, कुछ भी हो सकता है, XYZ एक्सेट्रा। यानी इन किसी भी मूवमेंट का मतलब ऐसे किसी काम के दौरान हर्ट में सुनाई देने वाली ध्वनि हर्ट साउंड कहलाती है। अब आप बोलोगे कि टाइप ऑफ हर्ट साउंड, टाइप्स कितने होते हैं, तो आपका जवाब आएगा 4। अगर आपसे पूछे कि मोस्ट कॉमन आस्कल्टेशन विथ स्टेथोस्कोप, लेकिन आप स्टेथोस्कोप के साथ कितना सुन पाते हो, तो 2 ही सुन पाते हैं। कौन कितने सुन पाते हो? 2। ध्यान रखिएगा, टोटल कितने होते हैं? 4, लेकिन स्टेथोस्कोप से कितने सुनाई देते हैं? 2 ही सुनाई देते हैं, 4 नहीं देते हैं। आओ मिलके बात करें। जैसे कि सबसे पहला साउंड है S1, S1 का दूसरा, S1 का मतलब साउंड 1। S1 जो साउंड होता है दोस्तों, इसी को बोला जाता है लब। और S1 साउंड किसके दौरान जनरेट होता है? ड्यू टू क्लोजर ऑफ एवी वॉल, हार्ट के एवी वॉल बंद होने के दौरान। एवी वॉल बोले तो एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल, मिट्रल वॉल और ट्राइकस्पिड। देखो एग्जामिनर कंफ्यूज करने के लिए एवी ना लिखे हैं, और वो आपसे पूछ सकता है कि कौन सा हार्ट साउंड मिट्रल वॉल बंद पे सुनाई देता है, तो अपन बोलेंगे मिट्रल साउंड। मिट्रल साउंड तो कोई शब्द ही नहीं है। अगर एग्जामिनर बोलेगा विच हार्ट साउंड शुड बी जनरेटेड ड्यू टू क्लोजर ऑफ ट्राइकस्पिड वॉल, तो अपन बोलेंगे यार खाली ट्राइकस्पिड, मिट्रल और ट्राइकस्पिड दोनों होता तो लब कहलाता। नहीं मेरे दोस्त, ऊपर वाले वॉल बंद होने पे लब आती है, और ये ऊपर वाले वॉल बंद करवाने का मैकेनिज्म कार्डियक साइकिल में मैंने कई बार पढ़ाया, उसका नाम है आइसोवॉल्यूमिक कॉन्ट्रैक्शन। आपके हार्ट में एक मूवमेंट होगा जिसका नाम है आइसोवॉल्यूमिक कॉन्ट्रैक्शन, वेंट्रिकुलर सिस्टोल स्टेज में पाया जाता है, और ये स्टेज आपके एवी वॉल को क्लोज कराती है। कोई भी दरवाजा जब खुलता है तो गति धीरे आती है, लेकिन जब बंद होता है तो उसकी लीफ प्लेट टकराती है, और टकराट के दौरान सुनाई दे रहा है ना, मेरे हाथ खुल रहे हैं वो आवाज नहीं आ रही है, लेकिन ये बंद होते टाइम आपको सुनाई दे रहा है। ध्यान रखिएगा, ये जो साउंड होता है ये लॉन्गर होता है और लो पिच होता है। ध्यान रखिएगा, ये साउंड आपका लॉन्गर एंड लो पिच होता है। ध्यान रखिएगा, मेरी इंपॉर्टेंट चीज समझ में आई, और ये स्टेथोस्कोप से सुनाई देगा। अब देखो एग्जामिनर का लेवल कुछ भी सोच सकता है। अगर मैं आपसे पूछूं S1 साउंड आस्कल्टेशन एट द लेवल ऑफ, कमेंट फास्ट, कि स्टेथोस्कोप से सुन लोगो, लेकिन कहां रखूं स्टेथोस्कोप को, कहां रखूं कि लब सुनाई देगा? 5th, सारे बच्चों ने लिख दिया। आ जाओ, कॉमन सेंस लगाओ, इधर आओ। कहां गया? ये रहा। अरे भाई लब कब सुनाई देगी? लब सुनाई देगी जब मरीज में ट्राइकस्पिड और मिट्रल। तो क्या मैं कह सकता हूं कि यहां लब सुनाई देगी? हाँ। तो अगर आपसे पूछे कि लब साउंड कब जनरेट होगा, तो आप अगर लब का लेवल बताना है तो लेवल क्या बता सकते हो? 4th एंड 5th इंटरकोस्टल स्पेस। कौन सी साइड में? लेफ्ट साइड में। आई ना मजेदार चीज, जो रट के जाएगा वो उतना ही पढ़ेगा, लब लब लब, और जो पढ़ के जाएगा वो सामने वाले को भरवाएगा दिमाग में ज्ञान। दूसरे नंबर पे आता है S2 साउंड, जिसको बोला जाता है डब। डब साउंड कब जनरेट होता है? तो ध्यान रखिएगा, क्लोजर ऑफ SL वॉल। ध्यान रखिएगा, SL वॉल का मतलब सेमी लूनार वॉल, एवी वॉल का मतलब दिस टाइप ऑफ ए वॉल प्रेजेंट इन बिटवीन द एट्रियम एंड वेंट्रिकल। ध्यान रखिएगा, SL वॉल का मतलब दिस टाइप ऑफ ए वॉल प्रेजेंट इन बिटवीन द वेंट्रिकल एंड ग्रेट आर्टरीज। आपके राइट वेंट्रिकल और पल्मोनरी आर्टरी के बीच में पल्मोनिक, और वहीं पे लेफ्ट वेंट्रिकल और एओर्टा के बीच में एओर्टिक वॉल होते हैं। उसके बंद होने के मैकेनिज्म को कहते हैं प्रोटोडाइस्टोल। ध्यान रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट चीज है कि उसके बंद होने का ये किसके कारण होते हैं? ड्यू टू क्लोजर ऑफ लिख दिया, ये किसके मैकेनिज्म में होता है? प्रोटोडाइस्टोल। यानी वेंट्रिकल के रिलैक्सेशन के दौरान जनरेट होने वाला मूवमेंट क्या कहलाता है? प्रोटोडाइस्टोल।
और ये प्रोटोडाइस्टोल के अंदर होगा। ये कैसा होता है तो ध्यान रखिएगा सर, ये शॉर्टर और हाई पिच होता है, शॉर्टर एंड हाई पिच देखने को मिलता है, ध्यान रखिएगा। यानी ये समय कम लेता है क्योंकि प्रोटोडाइस्टोल 0.04 सेकेंड। अब अगर मैं पूछूं कि इसकी लोकेशन बताओ, तो सर इसकी लोकेशन तो क्या होगी, सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस। इसकी लोकेशन क्या होगी, सेमीलुनार वॉल कहां है, सेमीलुनार वॉल है तो एओर्टिक और पल्मोनिक सेकंड इंटरकोल। तो ये राइट और लेफ्ट दोनों साइड में सुनाई देता है वो डब है। यहां सुन रहे हो डब डब डब, डब ऊपर होती है लब नीचे होती है, ध्यान रखिएगा डब ऊपर लब नीचे, क्योंकि हर्ट उल्टा है, दिल तो उल्टा है। बहुत बढ़िया, इसी को बोलते हैं हाफ मून शेप सेमी लूनार। सेमी का मतलब आधा, लूनार का मतलब चांद। ये पूरा चांद न होकर के आधा चांद है। वो कहते हैं ना ये चांद जरा कम इतरा तुझ में तो दाग है, हमने तो बेदाग भी देखे। तो ये साउंड हर्ट और फर्स्ट और सेकंड ये दोनों स्टेथोस्कोप से सबको सुनाई देता है, किसी को कोई समस्या नहीं। तीसरा साउंड आता है दोस्तों S3 साउंड, और S3 साउंड जनरेट किसके कारण होता है तो ध्यान रखिएगा ड्यू टू रैपिड फीलिंग। आपके एट्रियम से जब तेजी से खून वेंट्रिकल में गिरेगा तो आवाज आएगी या नहीं आएगी। अपने बाथरूम में नल को चालू करते हो तो बाल्टी में पानी गिरने की आवाज आती है या नहीं आती, आती है सर, ठीक ठाक आती है। लेकिन अगर मैं बोलूं कि बाथरूम के नल से बाल्टी में ज्यादा आवाज आएगी या बाथरूम के शावर से ज्यादा आएगी, सर शावर से, क्योंकि शावर काफी ऊपर हाइट में, तो जितना गैप बढ़ाओगे उतनी आवाज तेज होती है। ध्यान रखिएगा इस साउंड को, इस साउंड में ये आवाज गूंजती कहां है सर, ये वेंट्रिकल में गूंज रही है। कहां गूंज रही है, वेंट्रिकल में गूंजती है, तो इसका दूसरा नाम है वेंट्रिकुलर गैलोप। क्या ये आप और मेरे अंदर स्टेथोस्कोप सुनता है, नहीं। अरे नोट आस्कल्ट, ध्यान रखिएगा नोट आस्कल्ट विथ स्टेथ, इसको स्टेथ के साथ नहीं सुन सकते। तो इसको सुनने के लिए क्या चाहिए तो माइक्रोफोनोग्राम, माइक्रोफोनोग्राम। ध्यान रखिएगा आपके अंदर और मेरे अंदर भी मौजूद है, ऐसी बात नहीं है मौजूद नहीं है, लेकिन अगर आपके और मेरे अंदर सुनना है तो क्या चाहिए, माइक्रोफोनोग्राम चाहिए। तो याद रखो मेरे अंदर सुनना है तो क्या चाहिए, माइक्रोफोन। अरे मेरे अंदर सुनना है तो क्या चाहिए, माइक्रोफोन चाहिए, माइक्रोफोनोग्राम से सुन सकते हो। लेकिन अगर आपने बोला कि सिद्धार्थ सर हमें स्टेथो से सुनाई दे रहा है, हमें स्टेथोस्कोप सुनाई दे रहा है, तो प्यारे दोस्तों ये सिर्फ नॉर्मल तब हो सकता है जब कोई भी मरीज एथलीट हो या जिसके अंदर सीवियर कोई एनीमिया के कारण हाइपरट्रोफी देखने को मिले। अगर प्यारे दोस्तों मेरे वेंट्रिकल के चेंबर की साइज मोटी हो गई, जैसे कि मैं एथलीट हूं तो मैं फिजिकल एक्सरसाइज कर रहा हूं, बहुत रनिंग कर रहा हूं, जॉगिंग जंपिंग कर रहा हूं, तो मेरे हार्ट को कार्डियक आउटपुट ज्यादा चाहिए, और ज्यादा कार्डियक आउटपुट के लिए लगातार कॉन्ट्रैक्ट करके उसने अपने चेंबर की साइज बढ़ा ली। इट इज नॉर्मल। आज सचिन को देखो, कोहली को देखो, रोहित शर्मा को देखो, यूसेन बोल्ट को देखने की कोशिश करो। अरे ध्यान रखिएगा इन किसी भी स्पोर्ट्समैन को देखो, इन सब में कार्डियक हाइपरट्रोफी है। और ये कार्डियक हाइपरट्रोफी कैसी है, फिजियोलॉजिकल फंक्शन के आधार पे। लेकिन क्रोनिक एनीमिया में भी सुनाई देता है, लेकिन क्रोनिक एनीमिया में हाइपरट्रोफी पैथोलॉजिकल होती है। तो अगर आपके हार्ट के चेंबर की साइज बढ़ गई तो खून ऊपर से गिरेगा तो आपको स्टेथोस्कोप से सुनाई दे सकता है, और इट इज नॉर्मल। तो अगर स्टेथ से सुनाई दे दे और फिर तुम हिस्ट्री लो और ये हिस्ट्री है तो नॉर्मल, नहीं है तो एबनॉर्मल, दैट्स ऑल। लास्ट हार्ट साउंड आता है जिसका नाम है S4, और S4 को बोला जाता है एट्रियल गैलोप। एट्रियल गैलोप क्या बोला जाता है, एट्रियल गैलोप। S4 किसके कारण आएगा तो ड्यू टू एट्रियल सिस्टोल। आपके एट्रियल सिस्टोल, आपको पता है कि मैंने कार्डियक साइकिल में पढ़ाया था कि एट्रियम से वेंट्रिकल में 70% खून चेंबर खुलते ही चला जाता, 20% धीरे चला जाता, और लास्ट परसेंट 10% जो ब्लड होता है उसको एट्रियम कॉन्ट्रैक्ट करके फोर्सफुली वेंट्रिकल में धकेलता है। तो जब एट्रियम फोर्सफुल कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो एक साउंड सुनाई देता है जिसका नाम है S4। नेवर पॉसिबल ऑस्कल्टेशन विथ स्टेथोस्कोप, किसी में नहीं देगा, और जिसमें दे रहा है उसको हमेशा क्या बोला जाता है, ध्यान रखिएगा सूडो पार्किंस, सूडो एल्यूसिनेशन। पढ़ ले बेटा, अभी लपेटे में आ जाएगा। सूडो मतलब झूठा, एल्यूसिनेशन मतलब मरीज में फॉल्स परसेप्शन इन द एब्सेंस ऑफ एक्चुअल स्टिमुलाई, कुछ भी ना होने के कारण सूडो वाली कंडीशन। अभी पढ़ो, जो टॉपिक पढ़ाते हैं उसके अलावा बकवास करते हो, इसका मतलब तुम भटक रहे हो।
ठीक है, ध्यान रखिएगा। यहां एट्रियल सिस्टोल का मतलब होता है एट्रियल के कॉन्ट्रैक्शन के दौरान, और याद रखिएगा ये नेवर पॉसिबल विथ स्टेथ। और अगर ये आ रहा है इफ अवेलेबल या इफ प्रेजेंट, ऑलवेज कंसिडर्ड एबनॉर्मल, तो इसको हमेशा एबनॉर्मल मान के चलो, ये नॉर्मल हो ही नहीं सकता। तो सर इसको किससे सुनते हैं? मौजूद तो आपके अंदर मेरे अंदर भी तो होता होगा, एट्रियम सिस्टोल तो होता है, और अगर आपके अंदर और मेरे अंदर ये होता है तो फिर इसको सुनने के लिए काम में लेना पड़ता है फोनोकार्डियोग्राम। फोनोकार्डियोग्राम, तो आपके और मेरे अंदर सुनने के लिए चाहिए फोनोकार्डियोग्राम। बीमार व्यक्तियों में स्टेथोस्कोप से आएगा तो ऑलवेज एबनॉर्मल कहलाएगा। तो मैंने ये 4 हर्ट साउंड आपको पढ़ा दिए, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, लब, डब, उसके बाद एट्रियल गैलोप और वेंट्रिकुलर गैलोप। यहां तक किसी को कोई समस्या नहीं है तो बोलो सांवरिया सेठ की जय।